समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के नेतृत्व में सभी सांसदों को लेकर और इंडिया गठबंधन के सांसदों को लेकर और निर्वाचन आयोग की गड़बड़ी को लेकर 2024 के अन्य चुनाव को धांधली को लेकर आयोग को घेराव किया। और इस दौरान समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बैरिकेडिंग कूद कर अंदर चले गए। हम आपको बता दें, इस मौके पर रामपुर के निडर सांसद मोहिबुल्लाह नदवी ने कहा कि भारत लोकतंत्र और संविधान का देश है, इसको बचाने के लिए मैं अपनी जान भी दे सकता हूं। मैं आसिफ खान, KBA न्यूज़।